नमस्कार, मैं डॉक्टर तिलक हीलिंग हैंड्स के इस हेल्थ और होप इनिशिएटिव में आपका स्वागत करता हूं। आज का ये अंक भारत के उन तमाम नौनिहालों को समर्पित है जो अवैज्ञानिक सोच और अंधेरों के चलते हमारी पहुंच से कहीं दूर निकल जाते हैं। आज की बातचीत बच्चों में होने वाले तीव्र और त्वरित श्वास रोगों के बारे में। बच्चों में सांस संबंधी तकलीफ़ें सबसे कॉमन सामान्य समस्या है। सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार ये लगभग लगा ही रहता है। शहरों में रहने वाले बच्चों को साल में 7 से 9 दिन के लिए साल में 7 से 9 हमले होते हैं। और यदि आप किसी प्रदूषण वाली सड़क के किनारे 50 मीटर के अंदर रहते हैं तो ये संख्या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। वातावरण में हमेशा जो रोगाणु हैं वो मौजूद हैं। बैक्टीरिया हैं, वायरसेस हैं, रिकेट्सिया है, माइकोप्लाज्मा है, स्पायरोकीट्स हैं, तरह तरह के रोगाणु वातावरण में मौजूद हैं। और शक्ति का एक संघर्ष लगातार चलता रहता है। ये रोगाणु हमारी नाक के साथ हमारे सांस के रास्ते शरीर के अंदर प्रवेश कर जाते हैं। और जब रोगाणु नाक से प्रवेश करते हैं, हमारे शरीर की रक्षापंथी पहचान लेती है कि ये हमारा कुछ नुकसान करने जा रहे हैं और इनकी आमद रोकनी होगी। इस परिस्थिति में सबसे पहले नाक बहना शुरू होती है, मानो वो पानी के जरिए से उनको बाहर बहा देना चाहती हो। फिर छींकें आना शुरू होती हैं। ये प्रकृति की एयर कैनन है, वायु की तोप, जो उनको बाहर ढकेल देना चाहती है, फेंक देना चाहती है। रोगाणु यदि फिर भी नहीं मानते और अंदर पहुंच जाते हैं तो हमारे गले में खराश पैदा होती है और खांसी आना शुरू होती है। खांसी फिर प्रकृति की एक दूसरी एयर कैनन जो उस जगह तैनात है, और तब भी न माने और सांस की नली में नीचे पहुंच गए तो फिर उनको बलगम में लपेट के प्रकृति बाहर फेंकना चाहती है। इस ढंग से अलग अलग स्तर पर उसके प्रतिरोध के तरीके भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन मकसद एक होता है कि इन रोगाणुओं को शरीर से निकाल फेंकना है। अधिकांश मामलों में केवल पर्याप्त आराम, पौष्टिक भोजन और साफ वातावरण में रहने से प्रकृति का प्रतिरोध इतना पर्याप्त होता है कि सारे मामले बिना किसी दवा के केवल घरेलू उपचार से ठीक किए जा सकते हैं। लेकिन कभी कभी ये बिगड़ जाते हैं। बिगड़ते किस में हैं? बिगड़ते उन लोगों में हैं जिनमें या तो उनका प्रतिरोध कमज़ोर होता है या उनके ऊपर होने वाला हमला बहुत तेज होता है, जिसको एक नॉर्मल प्रतिरोध भी संभाल नहीं पाता। इस अंक में बस इतना ही। अगले अंक में यही क्रम हम जारी रखेंगे। तब तक के लिए विदा।